ब्लूटूथ हेडफोन साउंड प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक प्रॉब्लम के बारे में, जहां पे आप अपने मोबाइल में ब्लूटूथ हेडफोन या ब्लूटूथ ईयरफोन या कुछ भी ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्ट कर रहे हैं तो उसमें आपको दिक्कत आ रही है कि आपकी आवाज़ नहीं आ रही है, यानी जो ब्लूटूथ हेडफोन है उसके स्पीकर में से आवाज़ नहीं आ रही है। तो इसको हम ठीक कैसे करें, आइए जानते हैं। यहाँ पे आपको 2-3 स्टेप फॉलो करने हैं। सबसे पहला स्टेप है, आप अपने ब्लूटूथ को डिस्कनेक्ट करके दोबारा कनेक्ट कर लीजिए और शायद आपकी दिक्कत ठीक हो जाए। पर यहाँ पे अगर इससे काम ना बने तो आप अपने ब्लूटूथ हेडफोन को यानी ब्लूटूथ डिवाइस को और अपने फ़ोन को दोनों को रीस्टार्ट कर लीजिए। इसके बाद आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। पर अगर इस तरीके से भी काम ना बने तो यहाँ पे आप तीसरा तरीका फॉलो करें। आप अपने ब्लूटूथ की आवाज़ को तेज़ कर लीजिए। तो यहाँ पे आपको पता होगा ये, तो प्लस के आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे आप आवाज़ तेज़ कर सकते हैं। फिर चौथे तरीके में आपको आना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स में। यहाँ पे आपको मिलेगा ब्लूटूथ, अपना हेडफोन कनेक्ट कर लीजिए तो कनेक्टेड है। यहाँ पे आपको मिलेगा एरो बना हुआ, आप इस पर टच करें, आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा फ़ोन ऑडियो, आप इस पे ध्यान दीजिए, ये आपके चालू होने चाहिए। अगर ये आपके चालू नहीं है, बंद है, तो इसका मतलब आपके ब्लूटूथ हेडफोन से आवाज़ नहीं आएगी। तो आप इसे चालू कर लीजिए सारे को और आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। और इसे दोबारा डिस्कनेक्ट करके दोबारा कनेक्ट कर लीजिए और आपकी जो ब्लूटूथ हेडफोन है उसमें से आवाज़ आने लग जाएगी। वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर आपको कोई सवाल है तो नीचे आपको कमेंट बॉक्स मिल जाएगा, आप कमेंट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही।